तो आज मुझे एक अपने पुराने कस्टमर का कॉल आ जाता है। वो कस्टमर मुझे बोल रहे थे कि भैया एसी की सर्विस करनी है। तो मैं जैसे ही कस्टमर के वहाँ पे पहुँचता हूँ तो कस्टमर मुझे बोलता है कि भैया मेरे एसी के अंदर ड्राई सर्विस कर देना। लेकिन मैं एसी को चालू करता हूँ और चेक करता हूँ तो एसी के अंदर से एयर फ्लो ही नहीं आ रहा था। तो मैं कस्टमर को बताता हूँ कि सर इसके अंदर जेट पम्प सर्विस करनी पड़ेगी क्योंकि इसके अंदर से फ्लो नहीं आ रहा। तो कस्टमर बोल रहे हैं ठीक है भैया कर दो। तो फिर मैं अपनी सर्विस का सामान लेता हूँ और सर्विस को चालू कर देता हूँ। जैसे अपना इंडोर यूनिट का कवर लगाता हूँ और अपने जेट पम्प सर्विस से सर्विस चालू करता हूँ। और इंडोर यूनिट के जैसे जेट पम्प सर्विस ख़त्म होती है मेरी तो उसका मैं कवर वगैरह निकाल लेता हूँ। और फिर इसका जो बॉडी वगैरह रहता है फ़िल्टर वगैरह उसका भी मैं क्लीन करके फिर उसको ड्राई करके फिर मैं इंडोर यूनिट को लगा देता हूँ। फ़िल्टर लगा के इंडोर यूनिट की सर्विस ख़त्म कर देता हूँ। फिर सीधा आउटडोर यूनिट पर चले जाता हूँ। जैसे आउटडोर यूनिट की सर्विस चालू करता हूँ तो आप देख रहे हो कितना डस्ट निकल रहा है।